हेलो दोस्तों, आज हम आए हुए हैं एक घर में। नया घर बना हुआ है, इसमें अभी नया टाइल लगा हुआ है, कुछ ही दिन हो गया है लगा करके। इसमें अभी बाद में मालूम हुआ कि इसमें 2-3 टाइल में साउंड है, एयर ज़्यादा है, तो उसमें टाइल में वाइब्रेशन हो रहा है फिटिंग करने का बाद। तो इसका मतलब है कि उसमें सीमेंट अच्छा से पकड़ा नहीं है। तो हम उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं हम कैसे इसको फिक्स करेंगे। और इसको फिक्स करने के लिए ज़्यादा कुछ भी नहीं है, यहाँ हमें टाइल निकालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें एक होल्स करेंगे 4 mm बिट से ड्रिल करेंगे और उसमें ग्राउट फिल करके एयर निकाल देंगे। निकालने का बाद में उसमें एपॉक्सी, सेम कलर का एपॉक्सी फिलिंग कर देंगे, तो हमें मालूम नहीं पड़ेगा कि इसमें ड्रिल हुआ था। या तो अगर आपको एपॉक्सी नहीं मिलता है तो आप इसमें जॉइंट फिलर भी डाल सकते हैं सेम टाइल का कलर का। ओके, तो आइए हम देखेंगे कि हम कैसे कर रहे हैं। और इसको अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम अच्छे ट्रिक्स आपको टाइल को लेकर के लेके आते रहेंगे। ओके, थैंक यू। आइए देखते हैं कि हम कैसे काम कर रहे हैं।